आसतु जानिबा चाकरी को नहीं बड़ अपडेट। भारतीय रेलबाई रे पूरण हेब 9144 पदवी। तुरंत करंतु आवेदन। आसतु जानिबा एहा पई केते शिक्षागत योग्यता एवं बयस सीमा एवं कौन कौन डॉक्यूमेंट दरकार होइथाय। संपूर्ण खबर जानिबा पूर्व मो चैनल को समस्त प्रकार देश और राज्य खबर एवं बन्या और बात्या खबर जानिबा पाई मो चैनल तले दिया कला कलर सब्सक्राइब बटन को सब्सक्राइब करंतु एवं बेल नोटिफिकेशन को ऑल करंतु। मु जहाँ भी किसी वीडियो अपलोड करी सांगे सांगे तुम मोबाइल नोटिफिकेशन पड़ेब, आपण माने शीघ्र देखि पारिबे वीडियो को। जानिबा संपूर्ण खबर। भारतीय रेलबाई रे करंतु चाकरी। आरआरबी ए नहीं एक विज्ञप्ति प्रकाश करिछि। आपण जदि एथिपाई आश्रयी तेबे तुरंत आवेदन पाई प्रस्तुत हुअन्तु। एही नियुक्ति प्रक्रिया रे टेक्सियन पदवी पूरण हेबा 10म पास पिला माने मध्य एहार सुजोग नहीं पारिबे। ए नहीं आवेदन प्रक्रिया ऑनलाइन आरंभ होईछि। ए नहीं नियुक्ति माध्यम रे मोट 9144 पदवी पूरण हेबो। योग्य और आग्रही प्रार्थी माने आरआरबी ऑफिशियल वेबसाइट को जाई https://rrbbs.gov.in को जाई ऑनलाइन आवेदन करि परिबे। एहार गुरुत्वपूर्ण तारीख हेउची ऑनलाइन आवेदन पाई 9 मार्च 2024 रु आरंभ होइतिबा बेले 8 एप्रिल 2024 से शेष हेबो। बयस सीमा सर्वनिम्न बयस 18 वर्ष और सर्वाधिक बयस 36 वर्ष। मासिक दरमा होउची टेक्सियन जीआर ट्रिपल आई 9900 रु 63200 टंका और टेक्सियन जीआर आई सिग्नल 29200 रु 92300 टंका। आवेदन शुल्क साधारणतः वर्ग ईडब्ल्यूएस ओबीसी पाई 500 टंका, एससी एसटी पीडब्ल्यूएट महिला पाई 250 टंका। शिक्षागत योग्यता 10म सहित संबंधित ट्रेड रे आईटीआई किंबा पीसीएम किंबा बीएसएससी बीटेक बीई डिप्लोमा इंजीनियर सहित विज्ञान द्वादश पास। गुरुत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट है एचएससी सर्टिफिकेट एवं मार्कशीट, +2 आईटीआई सर्टिफिकेट एवं मार्कशीट, जाति प्रमाणपत्र, सिग्नेचर, आधार कार्ड, रेसिडेंट सर्टिफिकेट, फोटोग्राफ और लिखित चयन प्रक्रिया लिखित परीक्षा, साक्षात्कार एवं डॉक्यूमेंट जांच। समस्त प्रकार देश और राज्य खबर एवं बन्या और बात्या खबर जानिबा पाई मो चैनल तले दिया कला कलर सब्सक्राइब बटन को सब्सक्राइब करंतु एवं बेल नोटिफिकेशन को ऑल करंतु। मु जहाँ भी किसी वीडियो अपलोड करी सांगे सांगे तुम मोबाइल नोटिफिकेशन पड़ेब, आपण माने शीघ्र देखि पारिबे वीडियो को।